हेलो एवरीवन। हम स्टार्ट करने जा रहे हैं आरआरबी एनटीपीसी और आरआरबी ग्रुप डी के लिए स्टैटिक जीके। ओके, यहाँ पर वो सारे क्वेश्चंस होंगे जो अभी तक आरआरबी एनटीपीसी या आरआरबी के किसी भी एग्ज़ाम में आए हैं। कलेक्टिवली मैंने एक स्टैटिक सीरीज़ बनाई है जिसमें हम कलेक्टिवली ये सारे क्वेश्चन सॉल्व करेंगे एंड द टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चन इज़ अराउंड 140। ठीक है, 140 रिलेटेड टू द टॉपिक आर्ट एंड कल्चर। इस तरीके से हम टॉपिक वाइज स्टैटिक जीके को कंप्लीट करेंगे। सो स्टार्ट करते हैं आज का सीरीज एंड डू लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब माय चैनल फॉर मोर सच वीडियोस जो आपके कॉम्पिटिटिव एग्जाम में बहुत हेल्पफुल हो सकता है। सो विदाउट वेस्टिंग टाइम लेट्स स्टार्ट विद द फर्स्ट क्वेश्चन। उस्ताद मोही बहाउद्दीन दागर इज अ legendary musician associated with which of the following musical instrument? ये आरआरबी एनटीपीसी 2022 में आया हुआ क्वेश्चन है, तो याद रखेंगे द आंसर इज रुद्र वीणा। ठीक है, नाम याद रखेंगे उस्ताद मोही बहाउद्दीन दागर। सो द नेम इज रिलेटेड टू विच इंस्ट्रूमेंट? रुद्र वीणा। ठीक है, उस्ताद मोही बहाउद्दीन दागर इज अ सन ऑफ रिनाउंड नॉर्थ इंडियन म्यूजिशियन। इनका भी नाम याद रखेंगे, इनके फादर का, जिया मोहुद्दीन दागा। Okay, he also plays the Rudraveena. Now let's move to the next question. Second question is, which popular folk dance of Himachal Pradesh has a yagya performed by the dancers at the end of the dance performance as a homage to the gods and goddesses? ये आरआरबी एनटीपीसी 2022 का है, वो क्वेश्चन है, याद रखेंगे। द आंसर इज नती। ओके, द आंसर इज नती। एंड ये एक इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है, फोक डांस ऑफ हिमाचल प्रदेश। तो आपको पता है हम आर्ट एंड कल्चर का सीरीज कर रहे हैं, तो फोक डांस इज़ वेरी इंपॉर्टेंट अकॉर्डिंग टू द आर्ट। तो ये जो फोक डांस है ये हिमाचल प्रदेश का है, नाम याद रखेंगे नती। ठीक है, एंड आपको पता है दैट हिमाचल प्रदेश इज़ वेरी मच कनेक्टेड विद द रिच कल्चर एंड हिस्टोरिकल हेरिटेज। तो ये कुल्लू डिस्ट्रिक्ट से कनेक्टेड है। नाटी जो वहाँ का फोक डांस है दैट इज़ बेसिकली रिलेटेड विद द कुल्लू डिस्ट्रिक्ट, ये भी याद रखेंगे। एंड व्हाट डज दिस परफॉर्मेंस हैव? तो ये जो डांस है दैट टेल्स द स्टोरी ऑफ कृष्णा एंड द गोपीज एंड रिप्रेजेंट्स द रास लीला। तो बेसिकली ये डांस फॉर्म इस तरीके से है दैट इट डिपिक्ट्स द स्टोरी ऑफ कृष्णा एंड गोपीज एंड द रास लीला। ओके, इसके साथ साथ ये भी याद रखेंगे कि जवारा इज अ फोक डांस ऑफ मध्य प्रदेश। ओके, that is performed by the peasant community of Bundelkhand regions to mark the good harvest and celebrate prosperity. तो याद रखेंगे, ये भी एक इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकता है कि जवारा जो है वो कहाँ का फोक डांस है, दैट इज ऑफ मध्य प्रदेश। बिहू बहुत बार पढ़ा होगा आपने, असम, इट इज अ फोक डांस ऑफ असम। एंड ऑन बिहू फार्मर्स इन फॉर विलेजेस प्रे टू गॉड एंड एक्सप्रेस देयर थैंकफुलनेस फॉर द ग्रेट हार्वेस्ट। फिर आता है कालबेलिया एंड दैट इज अ फोक डांस ऑफ राजस्थान। याद रखेंगे, यहाँ से आपके 4 क्वेश्चंस बन रहे हैं। ऑन द ओकेजन ऑफ जॉय इट इज परफॉर्म बाय द women of the Kalbelia community also known as a snake charmers on the tunes of the bean। ये जो डांस है ये बीन के ट्यून पर होती है, तो याद रखेंगे। यहाँ से आपने 4 फोक डांस के बारे में पढ़ा, किस स्टेट का है ये भी पढ़ लिया। नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 3, which contemporary painter made a series of paintings on Mahatma Gandhi? Contemporary painter series of painting on महात्मा गांधी बनाया, तो नाम याद रखेंगे। ठीक है, द आंसर इज अतुल दोडिया, ऑप्शन 4 मीन्स डी। डी कौन से ऑप्शन में है? बी में है, कंफ्यूज नहीं होना है। पहले तो आपको आंसर पता चल गया, अतुल दोडिया मेड अ सीरीज ऑफ पेंटिंग्स ऑन महात्मा गांधी। तो एक नाम आपने यहाँ से प्रिपेयर किया।
तो पहले उसके बाद कौन से ऑप्शन में है ये भी देखेंगे. ही इज कंसिडर्ड वन ऑफ द फाइनेस्ट इंडियन आर्टिस्ट ऑफ द जनरेशन. Okay, he is known for his hyper-realistic depiction of middle-class Indian life. इसके लिए जाने जाते हैं. In 1991, he reconstructed images from a forgotten biography of Mahatma Gandhi. Year भी याद रखेंगे 1991. Okay. Next question number 4. Which of the following folk dance is from Assam? तो अभी हमने लास्ट एक क्वेश्चन पढ़ा फोक डांस ऑफ डिफरेंट स्टेट. तो वहाँ पे हमने बिहू को मार्क किया था. बट यहाँ पे जो ऑप्शंस हैं ये काफ़ी अलग ऑप्शंस आ रहे हैं. सो यू हैव टू फाइंड आउट व्हाट इज़ द अदर फोक डांस ऑफ असम. तो याद रखेंगे इट इज़ फ्रॉम RRB ALP 2019. RRB ALP का क्वेश्चन है ये 2019 का. द आंसर ऑफ दिस क्वेश्चन द फोक डांस इज फ्रॉम असम. दैट इज बगुरुम्बा. D option. Okay. Baguramba originated from the Bodo tribe in Assam and northeast India. तो याद रखेंगे that folk dance is Bagurumba. Okay. What about Gita? It's very common. It's from Punjab. Okay. Gita is a female counterpart of the male Bhangra. In Punjab, male used to do Bhangra. In the same way, it's a contemporary. It is something that is counterpart of female. Next is Lazim. Lazim is a dance of Maharashtra. ये भी याद रखेंगे. That is a folk dance of Maharashtra in which the dancers carry small instruments called lazim or lazim. Lazim एक instrument होता है, उसको carry करके ये dance करते हैं. It is often played during the Ganesh festival. तो ये भी याद रखेंगे. Lazim is a folk dance of Maharashtra. And अभी नटी तो हमने पढ़ा ही है. That is from Himachal Pradesh. Next question number 5. Which of the following folk dance is from Himachal Pradesh? Again, RRB ALP 2019 का क्वेश्चन है. अभी हमने याद किया. That is नाटी. तो आप देख सकते हैं ये क्वेश्चन काफ़ी बार रिपीट हुआ है. तो एक अच्छा क्वेश्चन यहाँ से प्रिपेयर हो रहा है. नाटी इज़ अ फोक डांस ऑफ हिमाचल प्रदेश. And it is a traditional folk dance of districts such as Chamba, Kinnaur. It's Chamba. Kinnaur, Kullu, Shimla or Simor. And this folk dance holds the Guinness Book of World Record for being the largest folk dance. ये भी एक इम्पॉर्टेंट पॉइंट आप यहाँ से प्रिपेयर कर सकते हैं. रेस्ट अभी हमने पढ़ा. लेज़िम इज़ फ्रॉम महाराष्ट्र. बगुरुम्बा ये भी हमने पढ़ा है. दैट इज़ फ्रॉम असम. एंड गिद्धा इज़ फ्रॉम पंजाब. नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 6. Parsavnath temple is located in which state? Parsavnath temple किस स्टेट में है? RRB ग्रुप डी का क्वेश्चन है ये. 2022 में आया है ग्रुप डी का क्वेश्चन. याद रखेंगे. द आंसर इज राजस्थान. ओके. Parsavnath temple is located in Rajasthan. Okay, it is a Jain temple dedicated to Parsavnath, the 23rd Tirthankara in Jainism. And the temple is considered to be one of the most important Jain pilgrimage sites in India. Okay, next question number 7. Which of the following folk dance is from Punjab? अभी हमने पढ़ा. That is Gidda. Okay, Gidda is from Punjab. Basically, the counterpart of female counterpart it is. Next question number 8. Which Veda contains the maximum number of verses? ग्रुप डी का क्वेश्चन है ये. 2022 में आया है. याद रखेंगे. मैक्सिमम नंबर ऑफ वर्सेस इज इन ऋग्वेदा. ठीक है. वेदा से रिलेटेड क्वेश्चंस बहुत इंपॉर्टेंट है. आपको पता है ऋग्वेदा इज द ओल्डेस्ट फॉर्म ऑफ वेदा. इस तरह के क्वेश्चन भी आ सकते हैं. विच इज़ द ओल्डेस्ट फॉर्म ऑफ वेदा? तो ऋग्वेदा इज द
oldest form of Veda, and it is known as Vedic Sanskrit text. Rig Veda means praise knowledge. What is the meaning of this Rig Veda? It means praise knowledge. ये भी याद रखेंगे. It has 10,600 verses. 10,600 verses. You can note it down. And 1028 hymns. ये भी याद रखेंगे. Called Suktas. ठीक है. It has a collection of 10 books. कितनी books की collection है? 10 books की, known as mandalas. 10,600 verses are there, 1028 hymns and 10 books. Books को हम ये जो hymns हैं इनको हम suktas भी कहते हैं, SUKTAS, suktas. And the books here, 10 books are called the mandalas. 10 books are here, mandalas. And there are 4 Vedas: Rig Veda, Sam Veda, Athar Veda and Yajur Veda. Next, question number 9. Khandvi is a delicacy of which state of India? RRB 2019 का क्वेश्चन है ये. Khandvi is a delicacy of which state? याद रखेंगे. The answer is Gujarat. Okay. Khandvi is a delicacy of Gujarat state. It is also known as Patuli, Dahiwadi और Suralichiwadi. याद रखेंगे. इसके और भी नाम क्या क्या हैं. Khandvi is also known as Patuli, Dahiwadi and Suralichiwadi. ठीक है. नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 10 पे आएंगे. Where is the famous सोमनाथ टेम्पल लोकेटेड? याद रहेगा, गुजरात. ओके. मस्ट रिमेंबर द नेम्स. गुजरात में है हमारा सोमनाथ टेम्पल. बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है, तो याद रखेंगे. ठीक है. और जैसे यहाँ पे डिफरेंट स्टेट्स दिए हुए हैं, तो बहुत सारे स्टेट में बहुत सारे टेम्पल्स हैं. जैसे गुजरात में सोमनाथ टेम्पल के साथ साथ द्वारिकाधीश टेम्पल, स्वामी नारायण अक्षरधाम टेम्पल, बाला हनुमान मंदिर, जामनगर गलतेश्वर टेम्पल एंड नवलखा टेम्पल. दीज काइंड ऑफ टेम्पल्स आर ऑल्सो देयर. तो स्टेट में क्या क्या टेम्पल्स हैं, ये भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन हो सकता है, तो वो भी आप पढ़ सकते हैं. सी ऑप्शन इज द करेक्ट आंसर है. तो यहाँ पे सी किस में दिया है? डी में दिया है, तो याद रखेंगे. नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 11. Which one of these is a harvest festival? ये एलपी का क्वेश्चन है 2019 का. इन चारों ऑप्शंस में कौन सा हार्वेस्ट फेस्टिवल है? किस समय ऐसा होता है? तो आपको पता है, ओनम. ठीक है. ओनम इज अ हार्वेस्ट फेस्टिवल एंड इट इज़ मोर पॉपुलर सेलिब्रेटेड इन केरला. याद है, ओनम नेम ही किससे रिलेटेड है? केरला से. इट इज़ ऑल्सो ऑफिशियल स्टेट फेस्टिवल ऑफ केरला. ओके. नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 12 पे आएंगे. ये भी आरआरबी ग्रुप डी का क्वेश्चन है 2022 का. इन विच स्टेट इज सोलंग फेस्टिवल सेलिब्रेटेड? कहाँ पर सोलंग फेस्टिवल सेलिब्रेट होता है? दैट इज सेलिब्रेटेड इन अरुणाचल प्रदेश. याद रखेंगे, डी ऑप्शन इज द करेक्ट आंसर है. सोलंग फेस्टिवल इज सेलिब्रेटेड इन अरुणाचल प्रदेश. नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 13. Which of the following is not a traditional dance of Rajasthan? ठीक है. Not. You have to keep in mind, not word is not a traditional dance of Rajasthan. तो घूमर तो ऑब्वियस सी बात है राजस्थान का डांस है, सबको पता है. गैर भी है, कठपुतली भी है. What is not here is Dumal. And so from where is Dumal? Dumal is from Jammu and Kashmir. ठीक है. ये जम्मू एंड कश्मीर का डांस फॉर्म है. Among all the 4 options, Dumal dance is not performed in Rajasthan, and that is a dance performed in Jammu and Kashmir.
ठीक है, बाय वत्तल ट्राइब, इसको वत्तल ट्राइब परफॉर्म करते हैं। तो यहाँ से एक और क्वेश्चन प्रिपेयर होता है कि राजस्थान के 3 ट्रेडिशनल डांस फॉर्म आपको याद हो जाने चाहिए, कठपुतली, घूमर एंड गैर। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 14, इन विच स्टेट डिड भरतनाट्यम ओरिजिनेट? RRB जेई का क्वेश्चन है ये 2019 का। भरतनाट्यम ओरिजिनेट इन विच स्टेट? द आंसर इज तमिलनाडु। ओके, तमिलनाडु, Bharatanatyam originated from Tamil Nadu, and that is the oldest Indian classical dance, and it is originated hundreds of years ago in the Indian state of Tamil Nadu. Okay, उड़ीसा में क्या ओरिजिनेट हुआ था? That dance is Odissi. In Kerala, Kathakali. In गुजरात, अभी हमने बहुत सारे क्वेश्चन सॉल्व किए हैं उससे रिलेटेड, एंड तमिलनाडु भरतनाट्यम। ठीक है, तो ये सारे जो डांस फॉर्म्स हैं ये यहाँ पे ओरिजिनेट हुए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 15 पे आएंगे। गुडी पाड़वा is an auspicious day that marks the beginning of the traditional new year for Marathi Hindus. ये ALP का क्वेश्चन है 2019 का। Which Hindu month is it celebrated in? किस हिंदू मंथ में ये सेलिब्रेट होता है? याद रखेंगे डी ऑप्शन, चैत। ओके, Gudi Pada is celebrated on the first day of the month of Chaitra according to the Hindu calendar. Indians celebrate the festival of Gudi Pada marking the arrival of spring. मीन्स ये स्प्रिंग के अराइवल पे ही ज़्यादा मनाया जाता है ऑन दैट डे। सो याद रखेंगे, द आंसर इज चैत्र। क्वेश्चन 16, कोलोसल स्टैच्यूज ऑफ कुशना रूलर हैव बीन फाउंड इंस्टॉल्ड इन अ श्राइन एट मत, विच ऑफ द फॉलोइंग इज दैट स्टेट? ठीक है, तो हमें बताना है कि कौन सा स्टेट में ये स्टैचूज मिले थे। ओके, तो याद रखेंगे दैट इज उत्तर प्रदेश। ये RRB NTPC 2022 का क्वेश्चन है, तो आंसर है उत्तर प्रदेश। ठीक है, द ह्यूज स्टैचूज ऑफ कुशना एम्परर हैव बीन डिस्कवर्ड इरेक्टेड एट द सेंचुरी एट मत क्लोज टू मथुरा। मथुरा से क्लोज एक मठ है, वहाँ पर कुशना रूलर्स के जो इंस्टॉल्ड श्राइन थे वो पाए गए हैं। सो दैट पर्टिकुलर प्लेस इज इन उत्तर प्रदेश। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 17, विच व्हाट इज द नेशनल ड्रेस ऑफ जापान? नेशनल ड्रेस पूछ रहे हैं, एंड ये RRB NTPC 2016 का क्वेश्चन है। नेशनल ड्रेस याद रखेंगे, द आंसर इज किमोनो। नेशनल ड्रेस ऑफ जापान इज किमोनो, तो डी ऑप्शन इज इन डी। एक स्टैटिक क्वेश्चन है, रिपीटेड क्वेश्चन है। ठीक है, तो नेशनल ड्रेस ऑफ जापान इज किमोनो। उसी तरीके से नेपाल का नेशनल ड्रेस याद रखेंगे, नेशनल ड्रेस ऑफ नेपाल इज दाउरा सुरुवाल, DAURA, दाउरा सुरुवाल। ओके, उसी तरीके से चाइना का भी याद रखेंगे, दैट इज हनफू। यहाँ से भी क्वेश्चन बन सकते हैं, सो आई एम जस्ट टेलिंग यू द नेम। नेशनल ड्रेस ऑफ जापान इज किमोनो। उसी तरीके से फॉर नेपाल द ड्रेस इज दाउरा सुरुवाल, फॉर चाइना इट्स हनफू, फॉर भूटान में फॉर मेन के लिए जो ड्रेस होती है उसको बोलते हैं घो, GHO, एंड जो विमेन के लिए ड्रेस है फॉर विमेन द ड्रेस इज कीरा। ठीक है, द ड्रेस इज कीरा। तो यहाँ से कुछ इंपॉर्टेंट कंट्रीज के नेशनल ड्रेसेस के नाम आपको प्रिपेयर हो गए। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 18, विच टेम्पल इन थांजावुर हैज अ चोला आर्किटेक्चर and was built by Emperor राजा राजा? NTPC 2021 का क्वेश्चन। थंजावुर हैज अ चोला आर्किटेक्चर, तो हमें बताना है बिल्ट बाय एम्परर राजा राजा। तो ये क्वेश्चन है, द आंसर इज
बृहदेश्वर टेम्पल, ऑप्शन ए। ठीक है, याद रखेंगे थांजावुर बृहदेश्वर टेम्पल इज अ Hindu shrine dedicated to Shiva, and it is one of the largest temple in South India. Okay, and a model of fully realized Tamil architecture. ये completely Tamil architecture पे बना हुआ है, तो याद रखेंगे the temple is Brihadeshwara temple. Question 19. The Wangala festival is primarily celebrated in. Again NTPC 2022 का question, वांगला फेस्टिवल एक इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है फेस्टिवल से रिलेटेड, याद रखेंगे मेघालय। द आंसर इज ऑप्शन ए, मेघालय। ठीक है, इससे इट इज ऑल्सो नोन एज 100 ड्रम फेस्टिवल। ठीक है, इसको और किस नाम से जानते हैं, 100 ड्रम फेस्टिवल। ठीक है, सेलिब्रेटेड इन मेघालय। ठीक है, द वांगला फेस्टिवल इज अ ट्रेडिशनल फेस्टिवल इन द नॉर्थ ईस्टर्न इंडियन स्टेट ऑफ मेघालय, और इसको 100 ड्रम फेस्टिवल के नाम से भी जानते हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 20. Chet Jatin is one of the most popular folk dance form of which among the following states? Again NTPC 2022 का question, Chet Jatin, the answer is Bihar. याद रखेंगे Chet Jatin is the most popular folk dance from Bihar. ठीक है, और इसको it is popularly known, well known in North Bihar, particularly in the Mithila and Koshi regions. ठीक है, मिथिला और कोशी रीजन में ज़्यादा इसका परफॉर्मेंस होता है. Women's dance at Chet Jatin is supposed to be performed on moonlight night during the monsoon season. Next question number 21. Anthurium, named after a famous flower, is a major festival of which of the following states? Again NTPC 2022 का क्वेश्चन है, कौन से स्टेट में सेलिब्रेट होता है ये? क्वेश्चन 21 याद रखेंगे, द आंसर इज मिजोरम. ठीक है, एंथोरियम नेम्ड आफ्टर अ फेमस फ्लावर. ठीक है, ये एक फेमस फ्लावर का भी नाम है, एंड दिस पर्टिकुलर फेस्टिवल इज परफॉर्म्ड इन विच स्टेट, दैट इज मिजोरम. ठीक है, it is an objective. What is the objective of this festival? To promote tourism. Next question number 22. Which of the following, question 22, which of the following is a temple built out of marble by Vimal Shah? NTPC 2016 का क्वेश्चन है, याद रखेंगे, दैट इज ऑप्शन ए, द दिलवारा टेम्पल. ठीक है, दिलवारा टेम्पल वॉज बिल्ट आउट ऑफ मार्बल बाय विमल शाह. ठीक है, ये 1031 AD में बना था. विमल शाह वॉज अ मिनिस्टर ऑफ भीम फर्स्ट. ओके, दिस टेम्पल इज डेडिकेटेड टू लॉर्ड ऋषभ. लॉर्ड ऋषभ को ये टेम्पल डेडिकेटेड है. क्वेश्चन नंबर 23. विच ऑफ द फॉलोइंग इज द वर्ल्ड्स सेकेंड लार्जेस्ट लैंग्वेज फैमिली? NTPC 2022 का क्वेश्चन, सेकेंड लार्जेस्ट लैंग्वेज फैमिली पूछ रहा है. याद रखेंगे, सिनो तिब्बतन. सिनो तिब्बतन. It is the world's second largest language family with more than 1 billion speakers of its 100 of different languages. ठीक है, it consists of 453 daughter languages and has around 1.268 billion speakers throughout Asia. ठीक है, third largest language family in the world and the largest in Africa is the निगर कोंगो. तो आपको बस ये याद रखना है that world's second largest language family is Sino-Tibetan. Okay, with more than 1 billion speakers of its 100 of different languages. Last question for today. Kuchipudi has its root in which of Indian state? ALP 2019 का क्वेश्चन है. कुचिपुड़ी नाम से क्लियर है कहाँ का है ये? आंध्र प्रदेश, ऑप्शन सी. ठीक है, कुचिपुड़ी हैज इट्स रूट इन आंध्र प्रदेश. ओके,
So with this we have completed total 24 questions. In the next series I will start from question number 25. So with this I'm ending today's session. Do like, share and subscribe my channel for more such videos. And as soon as if my subscribers will increase, so I'm gonna bring more videos on different topics related to general awareness. Thank you.